तो जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो ये देखें जी, सारी मुर्गियाँ खुली हुई हैं ऊपर, जिनको भी खोलते हैं वो कबूतर शबूतर वो चूज़ों को लगी हुई है भूख, उनको भी खोलते हैं। तो मेरे साथ रहना है आपने। तो ये एक बच्चा है मेरे हाथ में, ये थोड़ा सा ढीला हुआ है, तो इसका भी कोई सद्देबाब लगाते हैं। तो वो मुर्गी के बच्चे भी बाहर निकालते हैं माशाल्लाह, इसको भी बाहर रखते हैं इधर। तो यार ये बच्चे को पता नहीं क्या हो गया, तो कल ही निकले माशाल्लाह। तो ये देखें जी, इसको क्या हो गया, तो इनको भी बाहर निकालता हूँ। तो यार ये देखें, बच्चों को खाना खिलाना सिखा रही है, तो ये सारे इसके पास आ रहे हैं। मैंने कहा ज़रा ओ, तो यार वो चूल्हे भी खोल दें सारे। तो ये देखें, तो इनको भी खोल देते हैं। तो यार आपको ना एक और मज़ेदार बात बताता चलूँ कि वाइट हीरा के बच्चे भी हमारे घर आ गए। ये देख सकते हैं आप, ये इनके साथ एडजस्ट हो गए। तो ये देखें, माँ उनको मार रही, इसका भी बंदोबस्त करते हैं। तो वो देखें, बच्चे सारे एडजस्ट हो गए हैं। तकरीबन एक माह का फ़र्क है जो उनसे अब निकले और जो उनसे पहले निकले थे, उनमें और इनमें एक माह का फ़र्क है। तो वो देखें, तो यार आपको मैं दिखाता चलूँ, माशाल्लाह सब बर्ड्स की फ्रेंडशिप हो गई है, दोस्ती हो गई है। ये देखें, तो एक और बात बताऊँ मैं आपको, ये सुल्तान भी है ना जौन सा, तो ये सुल्तान हमारा किसी के पास गया था चंद दिन के लिए। वो देखें किधर फंस गया। देखें, तो यार ये छोटे मोटे से चुन्नू मुन्नू से फ्लफ़ी से बड़े प्यारे बच्चे हैं ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, एक एक दिन के हुए हैं। तो माँ इनकी बुला रही है, देखते हैं ये उधर जाते हैं कि नहीं। तो यार हमारा मिशन था कि ये जोन से पिजन के बेबी है ना, इनको हैंड टेम करना है। तो ये माँ इनकी आई है खाना खिलाने इनको। तो ये देखें जी, वो देखें जी, उनको फीड करवा रही है। तो मैं ना नीचे से ज़रा पानी ले आऊँ और दाना इनको डाल देते हैं। इसको भी बंद कर दिया, इसको भी बंद कर दिया। तो यार पेट इनके फुल हैं, तो नीचे डाल दिया थोड़ा सा। तो यार बच्चे बहुत ना छोटे छोटे से हैं, तो बड़ी एहतियात से पाँव रखना पड़ता है ताकि ये पाँव के नीचे ना आ जाए। ये देखें माशाल्लाह कितने सारे हैं ऊपर, इनको हैंड टेम करना है इंशाल्लाह। तो यार मैं आपको ना अभी मैंने आपको चूज़ा दिखाया था, माशाल्लाह उसके सांस थे। तो ये देखें जी, इसकी ये तो डेड हो गया बिल्कुल। तो यार मैंने ना तो सुल्तान को तो खोला ही नहीं है, इतने दिनों के बाद है, इसको तो प्यार श्यार भी नहीं किया। इसको खोलते हैं और इसको थोड़ा सा प्यार श्यार करते हैं, दाना शाना डालते हैं, ज़रा ये घूमे फिरे मस्तियाँ करे इधर।
लो जी सुल्तान साहब आ रहे। तो यार फीड ना जौन सी थी ख़त्म हुई थी, तो ये मेरे पास ना मकई है, तो मकई इधर थोड़ी सी फेंक देते हैं, ये खा लेंगे तो जौन सी इनको ना हज़म भी हो जाएगी। ये देखें माशाल्लाह कितने शौक़ से खा रहे हैं, तो ऐसे ही इनकी दोस्ती भी होगी। वो देखें जी बच्चे जौन से ना आहिस्ता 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 अपनी माँ के पास जा रहे हैं। ये देखें जी सारे पहुंच गए हैं माशाल्लाह तकरीबन। तो ये हमारे जौन से वाइट चिक्स आए कहीं से भाई लेके आए, मैंने जगह बनाई है। वाइट हीरा भी जौन से हैं वो नीचे चले गए उसके पास। वो देखें अंदर जाके खा रहे हैं दाना। ये देखें तो यार वो चूज़ों को भी ना दाना डालना है। ये जौन से चूज़े बड़े हो गए ना, इनको भी दाना डालना है। ये इनके साथ खा नहीं रहे, मैं देख रहा हूँ किस में डालूँ। इसको टेम करने की कोशिश करते हैं। इसको करते हैं टेम, ये एक बच्चा टेम करेंगे तो इसको रहने देते हैं, इसको करते हैं टेम। ओ ये किधर, ओ ये देखें गाइस ये किधर चला गया। बेटा इधर नहीं जाना। वो देखें जी कैसे अपने बच्चों को अंदर बुला रही है। इनका घर तो अंदर करते हैं, देखो कैसे, इसीलिए इनको बोलते हैं रेसर। कोशिश करते हैं इन दोनों को ही हैंड टेम कर लें। को टेम भी करते हैं आहिस्ता आहिस्ता, थोड़ा थोड़ा सा मैं इनको दाना डालता हूँ। तो यार खा नहीं रहे अभी हाथ से ना, तो गाइस अभी ना वो हाथों से खा नहीं रहे खाना, अभी अपने पेरेंट्स के मुंह से ही खाते हैं। वो देखें जी बच्चों को मार रहा है। तो यार बच्चे अभी वो पेरेंट्स के मुंह से ही खाते हैं, तो जब वो खाना शुरू हो जाएंगे तो हम उनको आहिस्ता आहिस्ता साथ टेम करेंगे। लेकिन हमने स्टार्टिंग कर दी है, उनको हाथ लगाना शुरू कर दी है ताकि ये थोड़े से मानूस हो जाएं अपने हाथों से। तो ये थोड़ा सा दाना खाने लग पड़ते हैं, ये थोड़ा सा दाना खाने लग पड़ते हैं ना, तो फिर इनको टेम करेंगे अपने हाथ पे। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में।